पढ़ोगे ना तो सब डेवलप होगा दिमाग। ठीक है, वाच पढ़िए और टेबल पढ़िए, दोनों डायरेक्शन टेस्ट है तो कुछ इक्वल है ना। यस सर। और ये दोनों एक ही, ये पढ़ लीजिएगा तो ये अपने आप कर लीजिएगा। बोलो बोझ हल्का होता जा रहा ना। और अभी क्या देखो कितना बोझ हल्का हो। ये और ये दोनों में समानता, क्योंकि दोनों में 6-6 सरफेस है। यस सर। ठीक है ना। और तरीका दोनों का थोड़ा सा डिफरेंट है, बाकी जो इसको कर लिया इसको भी करेगा। अब देखो इसमें से कोई